हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल होममेड बाय होममेकर में आपका स्वागत है। आज हमने बनाया अजवाइन के पत्ते की टिकिया। इसे खाने से खांसी ठीक हो जाती है। अजवाइन के पत्तियों को खूब महीन काटती हैं। इसमें हम डालेंगे ब्रेड के चूर, ब्रेड क्रम्ब और 2 चम्मच बेसन। 4 उबली हुई आलू को कद्दूकस कर लिए हैं, उसे भी डालेंगे। 1 चम्मच नमक, 1 चम्मच सब्जी मसाला, थोड़े से लहसुन, थोड़े से स्वाद अनुसार मिर्च। यहाँ पे हमने 2 मिर्च लिया है, अपने स्वाद अनुसार में। इन सबको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे इस तरह से अच्छे से सब मिक्स कर लिए और हाथों में चिकना लगा के इसकी हम छोटी छोटी पतली पतली सी टिकिया बनाएंगे। इस तरह से हम टिकिया बना के तैयार करेंगे। खांसी आ रही है तो इसको हम तेल में फ्राई नहीं कर सकते हैं, तो हम इसे एयर फ्राई में बनाएंगे। टिकिया में अच्छे से तेल लगा हुआ है, इसको हम इस तरह से एयर फ्राई में रख के पकाएंगे। क्योंकि चिकना में अगर बनाएंगे तो खांसी वालों को बहुत नुकसान करेगा। इस टिकिया को अब हम एयर फ्रायर में पका लेंगे। इसे हम एयर फ्रायर में रख देंगे और 30 मिनट के लिए सेट कर देंगे 140 डिग्री सेल्सियस पे। हमारी टिकिया बनके तैयार हो गई। दोस्तों, इसे आपने घर में ट्राई करें और हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको ये कैसी लगी। मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय। हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल होममेड बाय होममेकर पे आपका स्वागत है। आज हमने बनाया है अजवाइन के पत्ते की टिकिया या पकौड़ी, जो भी चाहिए कह दीजिए। आदमी को अगर बहुत सर्दी हो, इसे बना के गरम गरम सब्जी के साथ खाएं। यकीन मानिए, अपनी सर्दी को दूर भगाएं। अजवाइन के पत्तियों को खूब महीन काटती हैं। इसमें हम डालेंगे ब्रेड के चूर, ब्रेड क्रम्ब और 2 चम्मच बेसन। 4 उबली हुई आलू को कद्दूकस कर लिए हैं, उसे भी डालेंगे। 1 चम्मच नमक, 1 चम्मच सब्जी मसाला, थोड़े से लहसुन, थोड़े से स्वाद अनुसार मिर्च। यहाँ पे हमने 2 मिर्च लिया है, अपने स्वाद अनुसार में। इन सबको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे इस तरह से अच्छे से सब मिक्स कर लिए और हाथों में चिकना लगा के इसकी हम छोटी छोटी एक कढ़ाई लेंगे, उसमें हम तेल गरम करेंगे। तेल हमारा गरम हो जाए तो हम अपने मटेरियल की छोटी छोटी लोई बना के पकौड़ी जैसे इसको हम बनाएंगे और इसे हम छानेंगे। क्या दोस्तों, आप सबको हमारी वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ इसके चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा, साथ दीजिएगा, हमारा सपोर्ट कीजिएगा। अजवाइन बहुत ही फायदेमंद होती है सर्दियों के मामले में। जिसको सर्दी हो, अजवाइन यूज करे तो सर्दी जल्दी से ठीक हो जाती है। इसलिए हमारे पास हरी अजवाइन के पत्ते थे, जिससे हमने ये रेसिपी बनाई है और उम्मीद करते हैं कि आप लोग को पसंद आएगी। अपने घर में एक बार ट्राई जरूर करिएगा। इसको हम हिला हिला के अच्छे से चला के लाल होने तक पकाएंगे। पकौड़ी हमारी पक गई है, अब इसे हम निकाल लेंगे। ये कुरकुरी पकौड़ी गरम गरम खाइए और सर्दी को दूर भगाइए।